अडानी ग्रुप अब एयरक्राफ्ट की मेंटेनेंस वाले बिजनेस में भी एंट्री लेने वाला है। ग्रुप 400 करोड़ में 70 साल पुरानी कंपनी एयरवर्क्स को खरीद रहा है। ये कंपनी एयरक्राफ्ट की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग वगैरह का काम करती है और इंडिगो, गो एयर, विस्तारा, फ्लाई दुबई जैसी बड़ी कंपनीज को अपनी सर्विसेज देती है और उसके साथ साथ एयरफोर्स की वीवीआईपी एयरक्राफ्ट की भी सर्विसिंग देने का काम करती है। एस्टिमेशन है कि इंडिया का एविएशन सेक्टर 26 तक दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सेक्टर होगा और उसी के लिए एयरक्राफ्ट की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग का काम भी बढ़ेगा, जिससे इस कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटी भी बढ़ेगी। ऐसी ही बिजनेस हेडलाइन के एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए हेडलाइन क्लासरूम चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।